नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका आपके ही चैनल लारा इलेक्ट्रॉनिक में। दोस्तों, ये आप देख रहे हैं, ये 24 इंची की एलईडी टीवी है। इसको वोल्टेज मिलते हैं बैकलाइट के लिए। वो सेक्शन बिल्कुल डैमेज था, ख़राब था, कहीं से लौट के आई है ये मेरे पास में। तो इसको मैंने कैसे ठीक किया है, मेरे पास में ये आप देख सकते हैं, ये इसका यूनिवर्सल कार्ड है, बैकलाइट ड्राइवर। तो मैंने इसको नहीं डाला। मैंने इसमें क्या किया है मैं आपको बता दूं। पहले मैं आपको ये टीवी चला के दिखाता हूँ किस तरह चल रही है। ये मैंने इसको बोर्ड में लगा दिया। मैं स्टैंड बाई पर ले आता हूँ। ये स्टैंड बाई हो गई और देख सकते हैं आप, इस पर लाइव लिख के आ गया है, लाइव गो। टीवी चालू हुई है, इसकी बैकलाइट नहीं जल रही है। तो मैंने क्या किया है, इसमें एक आप देख सकते हैं 14 वाट का एलईडी सर्किट, जो एलईडी बल्ब होता है ऐसा, उसका सर्किट मैंने इसमें लगाया है। और आप देख सकते हैं इसका ये तार है, मैं जैसे ही लगाऊंगा तो देख सकते हैं आप, टीवी बिल्कुल फर्स्ट क्लास ओके हो गई है, चालू हो गई है। और आप भी ऐसे कर सकते हैं। और ये रोशनी भी सही है इसकी। 14 वाट का लगाया है मैंने। फर्स्ट क्लास रोशनी है, फर्स्ट क्लास है। ये मेरा एक प्रैक्टिकल था और इस प्रैक्टिकल को देखता हूँ कितने दिन तक ये चलती है। तो दोस्तों आप बताना ये मेरा प्रैक्टिकल आपको कैसा लगा। वीडियो अच्छी लगी तो दोस्तों लाइक करना, शेयर करना, दोस्तों को शेयर करना। धन्यवाद दोस्तों, थैंक्स।